characteristics of boundary layer along the thin flat characteristics of boundary layer along the thin flat plate. This is the solid flat plate on which flow is occur. Characteristics कहने का मतलब due to the no slip conditions, अगर boundary layer का growth होगा तो जैसे जैसे आप बढ़ेंगे along the direction of flow, boundary layer का growth होगा और viscous effect क्या होगा आपका reduce होते जाता है. तो आप जानते हैं viscous effect अगर reduce हो जाए तो conditions of the flow क्या होगा, change होगा. If the viscosity of the fluid is high, the laminar धीरे धीरे ट्रांजिशंस होगा एंड आफ्टर दैट क्या होगा, द टर्बुलेंट फ्लो विल बी देयर. उसी कंडीशंस के बिहाफ पे सपोज कि उसकी क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकता है. दिस इज द डायरेक्शन ऑफ फ्लो एंड हियर द फ्लूड इज फ्लो विथ फ्री स्ट्रीम वेलोसिटी. डायरेक्शन ऑफ फ्लो एंड द फ्लो flowing liquid having the free stream velocity u infinity, and this is the due to the no slip conditions the boundary layer will be the boundary layer growth will be started. No slip point जिसे हम कहते हैं, मैंने मान लिया this is the leading edge and this is trailing edge. We move along the solid flat plate trailing edge. अगर देखा जाए तो वेलोसिटी प्रोफाइल नियर टू द सॉलिड सर्फेस क्या होगा, हाईली विस्कस एंड द फ्लो कंडीशंस विल बी लाइक दिस एंड आफ्टर दैट द सम ट्रांजिशंस केस विल बी देयर एंड आफ्टर दैट द कंडीशंस विल बी लाइक दिस. Blunter in nature because we move from leading edge to trailing edge, the viscous effect will be reduces. अगर viscous effect reduce होगा तो इसके growth ज़्यादा होंगे और इसके बिहा पर यह condition exist कर सकता है कि flow के characteristics आपके change कर सकते हैं. तो यहाँ पर वही conditions characteristics of boundary, when the boundary layer growth will be started on the boundary, on the basis of growth of the boundary layer, how to decide the behaviors of the flow or characteristics of the flow. तो आप जानते हैं near to the solid surface, if near the leading edge, the viscous effect is highly dominant on the flow, तो इस reasons में flow क्या होगा, laminar, and the along the moving along the trailing edge, the viscous effect is gradually reduces, and after that the transition will be there, and after that the turbulence case will be there. This is the laminar region. This is the another phase which is called transitions flow. जैसे हम लोग पढ़ते हैं laminar. अगर इसमें suppose आप velocity profile को trace कर लें तो velocity profile का nature क्या होगा इस region में? The velocity profile in this region is parabolic in nature. This region indicate that laminar region. In this conditions, the velocity profile
profile is parabolic. इस रीजन्स को हम क्या कहेंगे, दिस रीजन्स रिप्रेजेंट द ट्रांजिशंस रीजन, और इसमें जो फ्लो होगा ट्रांजिशंस रीजन, और इसमें जो फ्लो होगा ट्रांजिशंस पर, जैसे लैमिनार फ्लो नियर टू द सॉलिड सरफेस लैमिनार, उसके बाद ट्रांजिशंस, उसके बाद क्या होता है टर्बो, एंड दिस रीजन इज नोन एज टर्बुलेंट रीजन, टर्बुलेंट फ्लो जो होता है टर्बुलेंट रीजन. इस रीजन्स का सपोज द विल बी ट्रेसेस हियर, द वेलोसिटी प्रोफाइल इज लाइक दिस, थ्रू इट, क्योंकि अ विस्कस इफेक्ट, इन दिस रीजन द विस्कस इफेक्ट इफेक्ट विल बी रिड्यूस. अगर विस्कस इफेक्ट रिड्यूस होगा तो वेलोसिटी प्रोफाइल का नेचर क्या होगा, नियर टू द सॉलिड सरफेस सम ब्लंटर इन नेचर, एंड आफ्टर दैट द यूनिफॉर्म फ्लो प्रोफाइल विल बी देयर. द वेलोसिटी प्रोफाइल इज लाइक दिस, द ब्लंटर इन नेचर एंड इट फॉलोज द 1/7 पावर लॉ. हियर इन द टर्बुलेंट रीजन वेलोसिटी प्रोफाइल इज ब्लंटर इन नेचर due to the high velocity and due to the viscous effect will be reduces. The velocity profile in that conditions of the turbulent region which follows logarithmic profile or 1/7 power law. The velocity profile in the turbulent region follows the logarithmic or 1/7 power law. इस conditions में अगर देखें तो velocity profile parabolic होता है, और इस region में जो head loss होता है directly proportional to the average velocity of the flow, but in the case of turbulent region due to the high velocity the head loss is directly proportional to the u to the power n, और जहाँ पे n का वेरिएशन होता है 1.752, इट मीन्स इन द केस ऑफ लैमिनार रीजन द हेड लॉस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द एवरेज वेलोसिटी, बट इन द केस ऑफ टर्बुलेंट रीजन इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ द एवरेज वेलोसिटी ऑफ द फ्लो. अब आता है कि सब लैमिनार रीजन कहाँ पे होगा. बेसिकली अगर लैमिनार जो क्वेश्चन आते रहते हैं, सब लैमिनार रीजन इज अकर इन विच रीजन, तो बेसिकली वो टर्बुलेंट रीजन में होता है, क्योंकि जैसे ट्रांजिशंस के बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे बाउंड्री लेयर पे दो रीजन होंगे, एक इनर रीजन होता है, दूसरा क्या होता है अपना आउटर रीजन होता है. ड्यू टू द इनर रीजन हैविंग द सम विस्कोसिटी इफेक्ट इज देयर, और कहीं पे विस्कस इफेक्ट आएगा तो उस कंडीशंस की वजह से क्या आ जाएगा आपका लैमिनार केस आएगा. तो यहाँ पे एक थीन लेयर्स विस्कस का जनरेट होता है इन द टर्बुलेंट रीजन, उसी रीजन्स को हम क्या कहते हैं सब लैमिनार रीजन. हियर a thin layer like this, a thin layer of the region of the viscous flow is occur in the turbulent case, us regions ko hum kehte hain sublaminar region. This region the red cross this region like this region indicate the sub laminar flow occur in turbulent region near the solid surface due to viscous effect. अगर कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पूछे तो आप ये डायग्राम बना देंगे, एंड द एवरीथिंग विल बी मेंशन, देन द कंडीशंस विल बी जस्टिफाई हियर.
एंड द कंडीशन सेपरेशन ऑफ बाउंड्री लेयर, कि अगर यहाँ पे देखते हैं कि लिक्विड का फ्लो, द कंडीशंस विल बी हियर. सेपरेशन ऑफ बाउंड्री लेयर, सेपरेशन ऑफ बाउंड्री लेयर, सेपरेशन ऑफ बाउंड्री, सेपरेशन ऑफ बाउंड्री लेयर कहने का ये मतलब होगा, सुनिएगा बात को ध्यान से. वी क्लियरली नो डैट द लिक्विड इज फ्लोइंग अंडर द प्रेशर. लिक्विड का फ्लो तभी पॉसिबल होगा जब अलोंग द डायरेक्शन ऑफ फ्लो प्रेशर का वैल्यू पाइप के अंदर डिक्रीज करने लगे. लेकिन अगर हो सकता है प्रेशर किसी वजह से इंक्रीज कर जाए तो उस सरफेस पे बैक फ्लो ऑफ द लिक्विड विल बी स्टार्टेड. इट मींस द लिक्विड इज नॉट फ्लोइंग ऑन दैट कंडीशन. अगर प्रेशर ग्रेडियंट का वैल्यू ज़्यादा, प्रेशर का वैल्यू ज़्यादा हो जाए तो ऑब्वियस सी बात है प्रेशर ग्रेडियंट क्या होगा वहाँ पे, ज़्यादा होगा. अगर प्रेशर ग्रेडियंट ज़्यादा हो जाएगा तो वहाँ पे बैक फ्लो ऑफ द लिक्विड विल बी स्टार्टेड एंड द लिक्विड इज नॉट फ्लोइंग ऑन दैट सरफेस ड्यू टू दिस कंडीशन व्हेन द प्रेशर ग्रेडियंट विल बी जीरो. अगर इस तरह के कंडीशन हो जाए तो वहाँ पे सेपरेशन ऑफ द फ्लो विल बी स्टार्टेड फ्रॉम द सरफेस ऑफ द फ्लो. इस कंडीशन को हम कहते हैं सेपरेशन ऑफ बाउंड्री लेयर. इस फ्लो को कहा जाता है, इस तरह के सिचुएशंस को कहा जाता है सेपरेशन ऑफ बाउंड्री लेयर. एंड द कंडीशंस, जैसे हम अगर फ्लूड फ्लो की बात करें तो वहाँ पे सेपरेशन, अगर फ्लो को डिस्क्राइब करना हो तो प्रेशर ग्रेडियंट के रेस्पेक्ट में बात करते हैं, वेलोसिटी ग्रेडियंट के रेस्पेक्ट में बात करते हैं. अगर यहाँ पे इस कंडीशंस की हम बात करें तो वहाँ पे जो कंडीशन एग्जिस्ट करेगा उसे कहा जाता है बाउंड्री लेयर सेपरेशन कंडीशन. जैसे हम एक डायग्राम से समझते हैं, ध्यान से देखिएगा, चीज़ें समझ में आ जाएगा. है ही नहीं कुछ, आप अगर फ्लूड मैकेनिक्स अच्छे से पढ़े हैं तो बिल्कुल सारी बातें वही हम रिपीट कर रहे हैं. सपोज दिस इज द सरफेस लाइक दिस, दिस इज द सरफेस लाइक दिस. हो सकता है कि पाइप नॉन यूनिफॉर्म का हो, सेक्शन का हो, जैसे कन्वर्जिंग सेक्शंस का पाइप मिल जाना, डाइवर्जिंग सेक्शंस का पाइप मिल जाना. कन्वर्जिंग सेक्शंस में वेलोसिटी बढ़ता है और डाइवर्जिंग सेक्शंस में प्रेशर बढ़ता है. जैसे वेंचुरी मीटर में कन्वर्जिंग थ्रू डाइवर्जिंग, हम डाइवर्जिंग पार्ट को कंसिडर नहीं करते हैं. किस वजह से? बिकॉज इन द केस, इन द पार्ट ऑफ डाइवर्जिंग सेक्शन द प्रेशर विल बी इंक्रीजेस और उसके वजह से क्या होगा, प्रेशर ग्रेडियंट का वैल्यू बढ़ जाएगा जिससे फ्लो आपका सेपरेट हो जाएगा. जब हम फ्लूड मैकेनिक्स पढ़े थे वहाँ पे हम लोगों ने देखा भी है कि वेंचुरी मीटर में हम डाइवर्जेंट पोर्शन को कंसिडर नहीं करते हैं सिर्फ इसी कंडीशंस के वजह से कि वहाँ पे फ्लो का सेपरेशंस हो जाता है उस सरफेस पे और हम उस कंडीशंस को एनालाइज नहीं कर सकते हैं जिसके वजह से हम उस सरफेस को कंसिडर नहीं कर. सपोज दिस इज द सरफेस वन, दिस इज सेकेंड, द हैविंग द डिक्रीजिंग, द हैविंग द यूनिफॉर्म एंड थर्ड कंडीशंस विल बी इंक्रीजिंग स्लोप. सरफेस के रेस्पेक्ट में हम बात करते हैं और देखते हैं
देख रहे हैं, दिस इज द कन्वर्जिंग सेक्शन, दिस इज द थ्रोट एंड दिस इज द डाइवर्जिंग सेक्शन। इस सेक्शन को हम कहते हैं, दिस सेक्शन इज नोन एज कन्वर्जिंग सेक्शन। किस सेक्शन में फ्लो का सेपरेशन होता है हमें यह देखना है। कन्वर्जिंग सेक्शन, दिस इज थ्रोट ऑफ यूनिफॉर्म डायमीटर थ्रोट एंड दिस इज डाइवर्जिंग सेक्शन। डाइवर्जिंग सेक्शन इंक्रीजिंग इंक्रीजिंग एरिया इंक्रीजिंग डायमीटर थ्रोट हैविंग द यूनिफॉर्म डायमीटर एंड कन्वर्जिंग सेक्शन हैविंग द डिक्रीजिंग डिक्रीजिंग डायमीटर। अगर यहां पे आप बात करें, देखिए प्रेशर एंड इन द कन्वर्जिंग सेक्शन वी नो दैट हियर अगर फ्लूड फ्लो पॉसिबल होगा तो आप जानते हैं द प्रेशर ग्रेडियंट विल बी एग्जिस्ट हियर। दिस इज नोन एज प्रेशर ग्रेडियंट, क्योंकि हम फ्लूड डायनेमिक्स को इसी के बिहाव पे पढ़े थे, प्रेशर ग्रेडियंट हियर। एंड द अनदर इज वेलोसिटी ग्रेडियंट, दिस इज द वेलोसिटी ग्रेडियंट। यही दो कंडीशंस बनते हैं प्रेशर ग्रेडियंट और वेलोसिटी ग्रेडियंट, जो फ्लो सेपरेशंस को एनालाइज करने में हेल्प करते हैं। अब देखिए, अगर ये डिक्रीजिंग क्रॉस सेक्शंस होगा तो प्रेशर का वैल्यू क्या होगा इस केस में, द प्रेशर ग्रेडियंट डेल पी बाई डेल एक्स क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो। द एक्स रिप्रेजेंट द लेंथ अलोंग द डायरेक्शन ऑफ फ्लो, यहाँ पे प्रेशर का वैल्यू क्या होगा, कॉन्स्टेंट होगा, तो डेल पी बाई डेल एक्स इक्वल टू जीरो। बट इन दैट सिचुएशन द डेल पी बाई डेल एक्स इन दैट सिचुएशन विल बी जीरो बिकॉज द क्रॉस सेक्शनल एरिया विल बी डिक्रीजेस। इन दैट सिचुएशन द डेल पी बाई डेल एक्स ग्रेटर देन जीरो। यहां पे देखा जाए तो निगेटिव प्रेशर विल बी देयर, इट मीन्स दैट रिप्रेजेंट द प्रेशर विल बी डिक्रीजेस अलोंग द डायरेक्शन ऑफ फ्लो, दैट रिप्रेजेंट द प्रेशर इज इंक्रीजेस अलोंग द डायरेक्शन ऑफ फ्लो। ये रिप्रेजेंट कर रहा है प्रेशर इज इंक्रीजेस अलोंग द डायरेक्शन ऑफ फ्लो। अगर इस तरह के टेंडेंसी आ जाए तो आप जानते हैं इन दैट कंडीशंस देयर विल बी नो फ्लो पॉसिबल अक्रॉस दैट सेक्शन। तो यहां पे क्या होगा, द फ्लो विल बी सेपरेटेड। यही तो कंडीशन होगा, इस सरफेस पे कभी भी फ्लो नहीं हो सकता है। दिस कंडीशन रिप्रेजेंट द सेपरेशन ऑफ फ्लो। इट मीन्स हियर इफ द प्रेशर विल बी इंक्रीजेस द रिवर्स फ्लो विल बी स्टार्टेड, द रिवर्स फ्लो ऑफ लिक्विड और बैक फ्लो ऑफ लिक्विड विल बी स्टार्टेड हियर। अगर इस कंडीशंस की बात करें तो यहां पे कन्वर्जिंग सेक्शंस में क्या हो सकता है, डेल पी बाय द कंडीशन डेल पी बाय डेल एक्स लेस देन जीरो। अगर प्रेशर का वैल्यू लेस देन जीरो होगा तो वेलोसिटी ग्रेडियंट डेल यू बाई डेल वाई क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो। यही कंडीशंस तो हम यूटिलाइज करते हैं। इन द डैट सेक्शन डेल पी बाई डेल एक्स इक्वल टू जीरो, अगर ऐसा होगा तो डेल वी वेलोसिटी ग्रेडियंट भी क्या होगा अपना, जीरो के बराबर होगा। बट इन द डाइवर्जिंग सेक्शन डेल पी बाई डेल एक्स ग्रेटर देन जीरो और डेल यू बाई डेल वाई क्या होगा अपना, लेस देन जीरो। इसका मतलब अगर इस पॉइंट की बात की जाए एट द एंड ऑफ द थ्रोट, तो यहाँ पर वेलोसिटी ग्रेडियंट क्या होगा, जीरो के बराबर, और प्रेशर ग्रेडियंट क्या हो जाएगा, स्लाइटली इंक्रीज होने लगेगा। सपोज अगर वेलोसिटी ग्रेडियंट का वैल्यू जीरो के बराबर हो गया तो सियर स्ट्रेस का एग्जिस्टेंस होगा, टाउ इक्वल टू म्यू डी यू बाई डी बाई द सियर स्ट्रेस बिकम्स जीरो। इसलिए अगर वेलोसिटी ग्रेडियंट की वैल्यू अगर फ्लो को एनालाइज करना हो तो वेलोसिटी ग्रेडियंट मस्ट बी ग्रेटर देन जीरो, नॉट टू बी इक्वल टू जीरो। लेस देन जीरो की तो बात ही नहीं करेंगे हम, क्योंकि ये लेस देन जीरो तभी होगा ये जब जीरो के बराबर हो जाए। तो फ्लो सेपरेट तभी होगा जब प्रेशर ग्रेडियंट का वैल्यू ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो हो जाए और वेलोसिटी ग्रेडियंट जीरो के बराबर हो जाए। तो इस तरह के कंडीशंस के बिहाफ पे कभी भी फ्लो नहीं हो सकता है, और वहाँ पे हम कहते हैं इसे सेपरेशन ऑफ।
flow. यानी प्रेशर का बढ़ जाना एडवर्स प्रेशर ग्रेडियंट, और वेलोसिटी का घट जाना, वेलोसिटी ग्रेडियंट का जीरो के बराबर हो जाना फ्लो सेपरेशंस को इंडिकेट करता है. इस चीज को लिख देते हैं, सेपरेशन ऑफ बाउंड्री लेयर, सेपरेशन ऑफ बाउंड्री लेयर इज अकर इन केस ऑफ एडवर्स प्रेशर ग्रेडियंट, मीन्स पॉजिटिव प्रेशर ग्रेडियंट लाइक दिस. एडवर्स प्रेशर ग्रेडियंट एंड व्हेन द वेलोसिटी ग्रेडियंट इज जीरो द पॉइंट एट विच, जिस पॉइंट पर वेलोसिटी ग्रेडियंट जीरो हो जाए उसे सेपरेशन पॉइंट कहा जाता है. द पॉइंट एट विच वेलोसिटी ग्रेडियंट डेल यू बाय डेल वाई इज जीरो, that point is called separation point. conditions इसके देख लीजिए, condition of separation of boundary layer. The first conditions del P by del X greater than 0. It means पॉजिटिव प्रेशर ग्रेडियंट अगर होगा तो फ्लो कभी भी नहीं हो सकता. पॉजिटिव प्रेशर ग्रेडियंट जिसे हम कहते हैं एडवर्स प्रेशर ग्रेडियंट, इसका दूसरा नाम है एडवर्स, मतलब पॉजिटिव ही होता है. एंड द सेकेंड नेसेसरी बाउंड्री कंडीशन, द वेलोसिटी ग्रेडियंट del u by del y equal to 0 and del u by del y is the velocity gradient. अगर ये separation तभी possible हो सकता है जब pressure gradient का value greater than 0, del u by del y velocity gradient 0 के बराबर. हम ये नहीं चाहते हैं, इसीलिए converging और throat को ही लेते हैं अपने analysis purpose से और analyze करने के लिए.